बंदर एक रोस्ट चिकन पर एक लिक्विड डालता है, फिर उसे एक डायनासोर को खाने के लिए देता है। डायनासोर बिना सोचे पूरा चिकन खा जाता है और बेहोश होने लगता है। शरारती बंदर डायनासोर का अंडा उठा लेता है, फिर उसे डायनासोर से छुपाकर अपने साथ ले आता है। अंडे को बेड पर रखकर बंदर चला जाता है। कुछ देर बाद अंडे से एक छोटा सा डायनासोर का बच्चा निकलता है। बंदर उस डायनासोर के बच्चे के साथ खुश रहने लगता है, फिर उसके खाने के लिए गांव से मुर्गी चोरी कर लाता है और डायनासोर को पूरी मुर्गी खिला देता है। बंदर का दिल लग चुका था डायनासोर के साथ, वे खुशी से रहने लगते हैं। तभी ये हरामी बकरा सब कुछ देखकर पुलिस को कॉल कर बुलाता है। पुलिस की गाड़ियां भर भर के आने लगती हैं और डायनासोर को एक पिंजरे में कैद कर लेते हैं, फिर उसे अपने साथ ले जाते हैं। बंदर बहुत रोता है क्योंकि आपने लाइक और